Hello friends, how are you? Welcome to Trypanosis Center. Let's see what is our topic today. Antigen and antibody. There is a most important here, antigen and antibody. We'll discuss about the self and non-self as we get a body idea of antigen. Let us learn about more about it and define and the property of an antigen here. An antigen is any of foreign molecules that can be targeted to the specific immune response. That is the most important. An antigen is any foreign molecules that can trigger a specific immune response. Most antigens are either protein or very large is a polysaccharides. The polysaccharides are very, very large, and another term is the immunogens is also used to antigen. However, there is a slightly is a difference between the two. Immunogens describe to the molecule that provokes an immune response. Well, the antigen describe our molecules which react with the antibody produced. And the here, they here show their paratopes and the epitopes here. They are part of antibody molecule which make a contact with their antigen is termed to the paratopes. The part of antigen molecule that make a contact with the paratope is called epitopes. And there may be a series of the epitopes on the antigen, such as epitopes cluster, is called antigenic determinant. There is a antigenic determinant. And requirement of become an antigen here, a substance should be a foreign to the host. Substance should be a foreign to host. And molecule weight of the molecules should be of 10,000 Dalton or more. It should be pose a chemical complexity. That is the most important. There are next here, antibody. The antibody here, the antibody is defined and property here. Antibody is a protein molecules produced in an animal in a response to an antigen. An antibody belong to be a category of proteins called immunoglobulin. There is the proteins called to the immunoglobulin. Each antibody molecule is a composed of four interlinked is a polypeptide chain. There is a four interlinking polypeptide chain. The two long chain are called heavier chain. There two long chain is called to the heavier chain. And the two short chain is called to the light chain. An antibody has strands called to Fc protein, which is the compress the lower half of the two heavy chain and two prolong. The amino acid sequence that is a blind antigen. The amino acid sequence of Fc is a proton to the identically constant for all the antibody of same classes. In a contrast, amino acid sequence for antigen binding or site of vary from antibody to antibodies in the given here. Here show the antibody structure. Their antibody structure is a most important here. Their light chain and the heavier chain. A specific antigen binding site, one prolong and F stem. There is a antibody structure. There is antibody structure is the most important for the exam view. Here is the types of immunoglobulins. There are five major classes of antibodies or immunoglobulins. Here the destruction by their amino acid sequence in the heavier chain. These classes are designed by the Ig, IgD, IgA, IgE, IgG, and the IgM. The Ig is here is an immunoglobulin. There Ig is here is an immunoglobulin. And they also differ to the molecular weight of the functions. There the IgG is found to the highest concentration, almost 75% of total immunoglobulins in a humans. There is the most important for the IgG. And next here, antibody are produced by the plasma cell, which are a differentiated B cells, and each B cells a type producing to the antibody, which react with the particular peptides of antigen. And the next here, secretory to the antibody travel all over the body through the blood and reach the antigen and kind that stimulate their immune response. Combined with the antigens and then direct our attack by pathocytic cells and which the eat up to the foreign material is eliminate to the antigen to the cell bearing them. They here show the important diagram. Antigen antibody binding. There is a most important diagram show here.
the antigenic determinant here, antigen binding site, antibody there here. There is antigen antibody binding there is most important of attached to each other. बात यहाँ पर आ गया है प्रतिजन और प्रतिपिंड यानी एंटीजन और एंटीबॉडी के विषय में। देखिए एंटीजन एंटीबॉडी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है और इसके विषय में जानना अत्यंत रोचक भी रहेगा। हमने अपने और पढ़ाई के विषय में तो पढ़ा ही है अभी कुछ समय पहले ही कि विवेच करते समय हमने प्रतिजन और विशिष्ट बोध हुआ है। हमने इस विषय में विस्तार पर जानने की कोशिश करेंगे कि जो प्रतिजन है या प्रतिपिंड है एंटीबॉडी एंटीजन है वो किस प्रकार जो हमारे लिए सुलभ कार्य करता है। तो सबसे पहली बात तो आता है प्रतिजनन की प्रवेशा और गुण के बारे में। देखिए एक प्रतिजन कोई भी बाहरी पदार्थ जो एक विशेष रोग प्रतिकारक अनुक्रिया को प्रेरित कर सकता है। तो यह इसमें कहा गया है अगर साफ शब्दों में आप समझना चाहोगे तो यही बात है कि एक विशेष रोग जो है प्रतिकारक अनुक्रिया को प्रेरित कर सकता है यानी कोई बीमारी को जो है प्रेरित करने के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो ये प्रतिजनन कहलाता है। देखिए प्रतिजनन के बारे में अगर और बातें जानना चाहते हो तो इसमें यही बात आती है कि अधिकतर प्रतिजन या प्रोटीन या तो बहुत ही बड़े पॉलीसेकेराइड्स प्रतिजन के लिए एक दूसरे शब्द का जो है प्रतिक्षजनन भी में लाया जा सकता है यानी इसको प्रतिरक्षा जनन भी में प्रयोग लाया जा सकता है। तभी इस दोनों में थोड़ा सा अंतर बेशक लिए है। अगर बात करें प्रतिरक्षण एक अणु एक घोतक है जो एक प्रतिरक्षात्मक अनुक्रिया को प्रेरित करता है जबकि प्रतिजनन एक अणु का घोतक है जो उत्पन्न हुए एंटीबॉडी से जो है प्रक्रिया करता है। तो ये जो प्रतिजनन और प्रतिपिंड है काफ़ी मानने में यहाँ इम्पोर्टेंट है जो कि अधिकतर प्रतिजनन या तो प्रोटीन है या पॉलीसेकेराइड है। अगर हम बात करें पैराटॉप्स या एपिटॉप्स के विषय में देखिए पैराटॉप एपिटॉप्स इन्हीं के विषय में बताता है किसी भी एंटीबॉडी का वह स्थान जिसे कोई प्रतिजनन संलग्न होती है यानी पैराटॉप कहलाता है यानी किसी भी एंटीबॉडी का वह स्थान जिसे कोई प्रतिजनन संलग्न करता है यानी जहाँ पर आपस में मिलते हैं उसको हम पैराटॉप्स कहते हैं। प्रतिजन अणु वह भाग है जो पैराटॉप्स के जो है संपर्क बनाता है और एपिटॉप कहलाता है। देखिए संपर्क बनाने से जो है ये एपिटॉप में कन्वर्ट हो जाता है और एक जो है प्रतिजनन में जो है एपिटॉप्स को एक श्रेणी हो सकती है। इस प्रकार की जो है एपिटॉप समूह को प्रतिजेनिक्स निर्धारक भी कहते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है। कहते हैं एक प्रतिजनन बनने की आवश्यकता क्यों होती है क्यों जरूरत पड़ती है इसकी। तो कहते हैं पदार्थ पोषी का जो है अपना नहीं बल्कि पराया होना चाहिए। ये बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि एक प्रतिजन बनाने की आवश्यकता क्यों पड़ती है कि पदार्थ पोषी जो होती है अपना नहीं बल्कि पराया होना चाहिए। अणु का जो है अणु भार कम से कम 10,000 डाल्टन या अधिक होना अत्यंत महत्वपूर्ण है। इसमें जो है रासायनिक सभ्यता का गुण भी होना बहुत ही मान्य रखता है। तो ये सारे गुण का होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है तभी जाके जो है ये प्रतिजन बनने की आवश्यकताएँ को फॉलो कर सकता है। अगर हम बात करें यहाँ पर जो है एंटीबॉडी की यानी प्रतिपिंड की यानी एंटीबॉडी की अगर बात करते हो तो ये परिभाषा और गुण क्या है इसके। कहते हैं एक जो है प्रतिजनन की अनुक्रिया को फलस्वरूप उत्पन्न होने वाले प्रोटीन अणु जो है प्रतिपिंड और एंटीबॉडी ठीक है कहलाता है या तो इसको हम प्रतिपिंड के नाम से जाना जाता है हिंदी में अगर इसको कहे तो हम एंटीबॉडी कहते हैं। तो एंटीबॉडी तो आपको पता ही है कि एंटीबॉडी का मतलब ही होता है कि कोई भी बीमारी के खिलाफ वो हमारे सुरक्षा कवच के रूप में कार्य करता है। एंटीबॉडी प्रोटीन के वर्ग की जो है जो देखा जाता है इम्यूनोग्लोबुलिंस कहलाता है। प्रत्येक एंटीबॉडी अणु 4 पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला से बना होता है जो आपस में जुड़ी रहती है। 2 लंबी श्रृंखलाओं को भारी श्रृंखलाएं और छोटी श्रृंखलाओं को हल्की श्रृंखलाएं भी कहते हैं यानी एक भारी श्रृंखला होती है और एक हल्की श्रृंखला होती है जो हम डायग्राम में भी देखेंगे। एक एंटीबॉडी में एक वृत्त होता है जिसे हम FCV कहते हैं। यह भारी श्रृंखलाओं का निम्न अग्रभाग 2 भुजाओं यानी प्रतिजनन के जो है वृद्ध करने वाले एमिनो अम्ल अनुक्रमों को मिलाकर बनता है। एक ही वर्ग के सभी एंटीबॉडी के लिए जो है FC भाग को जो है एमिनो अम्ल अनुक्रम समरूप निमित होती है। इसके विपरीत अगर देखा जाए तो प्रतिजनन बांधे भाग के लिए जो है अमीनो अम्ल अनुक्रमण एंटीबॉडी के साथ परिवर्तनशील होती है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर बात रखती है।
यहाँ पर एक डायग्राम जो है प्रतिपिंड का डायग्राम है, जिसमें आप देख सकते हो कि इसमें भारी श्रृंखला भी देखने को आपको मिलेगा और हल्की श्रृंखला भी आपको नज़र आ रहा होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट डायग्राम है, इसको एग्ज़ाम के व्यू से भी आप इसको तैयार कर सकते हो और ये बहुत साधारण है, जिसको आपको जानना इतना बड़ा लफड़ा नहीं रहेगा, बहुत ईजी है। कहते हैं एक भुजाएँ आपको भी दिख रहा होगा, विशिष्टो एस्टिटजन जो है वाद्य स्थल भी दिखेंगे और एफ स्तंभ और स्टैम्प भी दिखेंगे। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डायग्राम आपके लिए रह जाता है। इसमें आगे जो हमारा देखा जाए तो एक हम यहाँ पर देख रहे हैं कि जो इमोग्लोबुलिनस के प्रकार के विषय में है। देखिए दोस्तों, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रखता है क्योंकि ये काफ़ी ज़रूरी भी है। कहते हैं एंटीबॉडी जो है, या एंटीबॉडी कह लो चाहे इसको, इम्यूनोग्लोबुलिन्स के 5 वर्ग में बांटा गया है, जो भारी श्रृंखला में अमीनो अम्ल को अनुक्रमण के आधार पर जो है विभेदित किए जाते हैं। अगर ये वर्ग देखा जाए तो IgA, IgE, IgG एवं जो है IgM के रूप में रिप्रेजेंट होता है। यहाँ IG जो यूज़ किया गया है इम्यूनोग्लोबुलिन्स के रूप में किया गया है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये जो है आणविक भार या प्रकार में ही भिन्न होते हैं। अगर बात करें हम IgG की तो सर्वाधिक सांद्रता में पाई जाती है, यानी IgG जो है सर्वाधिक सांद्रता में पाए जाने वाले पाया जाता है। और कहते हैं मानव में कुल जो है इम्यूनोग्लोबुलिन की लगभग जो है 75% एंटीबॉडी का निर्माण जो है प्लाज्मा कोशिकाओं द्वारा ही किया जाता है। तो ये बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर है कि कहते हैं 75% से अधिक बातें जो है एंटीबॉडी का निर्माण जो है प्लाज्मा कोशिकाओं द्वारा ही किया जाता है, जो विभेदित बी कोशिकाएँ होती है। कहते हैं प्रत्येक बी कोशिका एंटीबॉडी उत्पन्न करते हैं जो प्रतिजनन के एक विशेष जो एपिटोप्स में से प्रतिक्रिया करते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर आ जाती है। यहाँ पर श्वेत एंटीबॉडी रक्त के माध्यम से पूरे शरीर में जो है परिभ्रमण करती है और प्रतिरक्षा अनुक्रिया के प्रेरित करने वाले प्रतिजनन के पास पहुँचाती है। कहते हैं उनके साथ संयुक्त होकर जो है आक्रमण योजना बनाती है और जो है भक्षम काणु कोशिकाओं द्वारा जो विजातीय पदार्थों का भक्षण करती है, ये प्रतिजनन या उन्हें धारण करने वाली कोशिकाओं को नष्ट कर देती है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर जो है आ जाती है, ठीक है, इसके प्रति, क्योंकि ये आक्रमण योजना बनाती है और जो है प्रतिजनन या उन्हें धारण करने वाले कोशिकाओं को नष्ट भी कर देती है। यहाँ पर डायग्राम भी आ गया कि प्रतिजनन के प्रतिपिंड के बंधन। देखिए यहाँ पर जो है दो चीज़ों को आपस में बॉन्डिंग करके बनाने की कोशिश किया गया है, जो सुचारू रूप से होता भी है। प्रतिजनन देखिए और ये एंटीबॉडी प्रतिपिंड भी यहाँ पर दिखेगा आपको, जहाँ एंटीजननी निर्धारक और एंटीजनन जो बाध्य स्थल भी आपको दिखेगा। तो इस प्रकार जो है प्रतिपिंड जो है प्रतिजनन प्रतिपिंड बंधन आपस में करते हैं और आपस में करके ही जो है आगे बढ़ते हैं। देयर इज द नेक्स्ट टॉपिक इज द टाइप्स ऑफ इम्यूनो रिस्पॉन्स। देयर इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हियर, टाइप्स ऑफ इम्यूनो रिस्पॉन्स हियर। देयर इज अ बॉडली इम्यूनो रिस्पॉन्स कैन बी क्लासिफाइड इन द टू कैटेगरी, इज अ नॉन स्पेसिफिक इम्यूनो रिस्पॉन्स एंड स्पेसिफिक इम्यूनो रिस्पॉन्स। देयर इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट द टाइप्स ऑफ इम्यूनो रिस्पॉन्स। देयर आर टू कैटेगरी, नॉन स्पेसिफिक इम्यूनो रिस्पॉन्स एंड स्पेसिफिक इम्यूनो रिस्पॉन्स। द फर्स्ट ऑफ ऑल इज हियर इज अ नॉन स्पेसिफिक इम्यूनो रिस्पॉन्स। आर देयर वो those which non selective protect against the foreign substance or cell without having to recognize their specific identity is a phagocytosis in foreign and particular matter by the macrophages and their extracellular killing by protein known as the complement. There are two non specific types of immune response. And second here, specific immune response, their adoptive immune response, there is called to the adoptive immune response, depend upon to the is a immunological recognitions of their substance or cell to be attacked. Specific immune response are given by the two types here. The first here, the cell mediated immune response. There is a first here, a cell mediated immune response. The mediated by the cytotoxics is a T cells and natural kill cells. This constitutes to the major defense against the intracellular virus and cancer cell. And the B here is the antibody mediated and humoral immune response. This response are mediated by the antibodies created by the plasma cells, which arise from to the activity B cells. There are constantly major form of protection against to the bacteria and virus.
The above two different each other in strain their table, the both cell immediately and antibody immediate immune response are facilitated by the helper T cells and inhibited by their suppressor T cells. Here show the diagram is the bone marrow stem cell and thymus processing and bursa is the processing here and T lymphocyte antigen cooperation point to the B lymphocyte antigen and the next here there is a lymphoblast and cell immediate immune response and plasma cells here a humoral immune response antibody formation. There is the most important diagram of cell immediate and humoral immune response. Here the show the table different between the cell mediated and the humoral antibody mediated immune response. There is the most important cell mediated immune response here and the humoral immune response second. There is a killing of the intracellular organism. There is a antibody specific of combined with the antigen with the stimulate their production. And second here destruction of tumor cell. There the combination of antibody with the antigen may be result in the clumpings of molecules or particles. There are toxicities may be or neutralized. There are uptake and digestion by the phagocytes may be fascinated. There is the most important here and third here. The third here is the rejections of graft tissue. There is a combination of antigen with the antibody may be also is a causing lysing of cellular antigen present on the red blood cells and bacteria. Declined types of hepatotoxicity reaction after contact with the containing antigen here. यहाँ पर अगर हम बात करें प्रतिरक्षी अनुक्रिया के प्रकार के विषय में तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ आता है कि व्यापक रूप से प्रतिरक्षी अनुक्रियाओं को दो वर्गों में विभाजित किया गया है. एक तो है अविशिष्ट प्रतिरक्षा अनुक्रिया और दूसरा जो है विशिष्ट प्रतिरक्षा अनुक्रिया. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ है. अगर बात करें अवशिष्ट प्रतिरक्षा अनुक्रिया के तो वे जो बिना चयन के जो है पराये पदार्थों को कोशिकाओं को बिना पहचाने ही उसके विरुद्ध प्रतिरक्षित प्रतिरक्षण करता है वित्त भक्षक यानी कोशिकाओं द्वारा भक्षकाणु क्रिया या कोशिकाशन यानी कोशिकाओं पदार्थों का निगल जाना प्रोटीनों द्वारा जो है कोशिका बाहरे हनन को जो है कंप्लीमेंट कहते हैं. और अवशिष्ट प्रतिरक्षा अनुक्रिया के जो है दो प्रकार की यहाँ पर दर्शाने की कोशिश किया गया है. उसके पश्चात अगर हम बात करें दूसरी की तो दूसरा में तो यही बात बताई गई है कि विशिष्ट प्रतिरक्षा अनुक्रिया यानी अनुकूली प्रतिरक्षी अनुक्रियाएं यानी आक्रमण किए जाने वाले पदार्थ या कोशिकाओं को जो है प्रतिरक्षात्मक पहचान पर निर्भर करती है. विशिष्ट प्रतिरक्षी अनुक्रियाओं भी दो प्रकार के होते हैं. तो इसमें पहला जो आ जाता है आपके कोशिका माध्यिक प्रतिरक्षा अनुक्रिया. ये जो होती है कोशिका विषी यानी विष के टॉक्सिक के रूप में होती है और टी कोशिकाओं का जो है प्राकृतिक हनता कोशिकाओं के मध्यस्थता में होने वाली प्रतिक्रियाओं के रूप में ये दिखती है. अगर बात करें यहाँ पर प्रतिपिंड यानी एंटीबॉडी की तो एंटीबॉडी जो है माध्यमता अर्थात ह्यूमरल्स प्रतिरक्षी अनुक्रियाएं करती है. ये अनुक्रियाएं जो है प्लाज्मा कोशिका द्वारा स्वयं एंटीबॉडी द्वारा माध्यत की गई होती है और ये विद्यमान सक्रिय बी कोशिकाओं से उत्पन्न होती है. ये कोशिकाओं के बाहर के तरल जीवाणुओं व विषाणुओं के विरुद्ध मुख्यतः प्रतिरक्षण भी करती है. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ है. उपरोक्त दोनों प्रकार के भिन्न हैं लेकिन इनमें दिखाया गया है कोशिका मध्यस्थता जो एंटीबॉडी मध्यस्थता प्रतिरक्षा अनुक्रिया सहायक टी कोशिका द्वारा सरल कुचक बनाती है यानी टी कोशिकाओं द्वारा जो है सरल सुकच बनाती है और ये जो है टी निरोधक यानी टी कोशिकाओं द्वारा रोकी भी जाती है. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो कि डायग्राम में भी आप देख सकते हो. अभी देखिए यहाँ पर डायग्राम दिखाया गया है कि जो कि अस्थि मज्जा स्तंभ यानी कोशिकाओं जो है उत्पन्न कर रहा है वर्षा संधारित यहाँ पर उत्पन्न किया गया है और बी जो है लसिका एंटीजन दिखाया गया है और थैलमस संशोधित और टी लसिकाणु और जो है एंटीजन भी आपको यहाँ पर देखने को मिल सकता है. यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि एंटीजन होगा इसके बाद लसिका जनक भी दिखेगा और प्लाज्मा जो है कोशिकाएँ भी आपको यहाँ नज़र आएगा. तो ये कोशिका मध्य और हिमरोलस प्रतिरक्षी अनुक्रियाओं को दर्शाने वाला ये चित्र डायग्राम दिखाया गया है जो कि बहुत काफ़ी इम्पोर्टेंट भी है. अब यहाँ पर हमारे समक्ष जो आया है वो आया है कोशिका मध्यस्थ प्रतिरक्षी और ह्यूमरस यानी एंटीबॉडी मध्यस्थता प्रतिरक्षा अनुक्रिया में क्या अंतर है. तो देखिए यहाँ पर कोशिका मध्यमता प्रतिरक्षी अनुक्रिया है और दूसरा है एंटीबॉडी प्रतिरक्षी अनुक्रिया.
तो पहली बात तो इसमें यही आती है कि अंतरा कोशिका जीवों का हनन, और दूसरी बात आता है एंटीबॉडी प्रतिरक्षी अनुक्रिया, यानी एंटीबॉडी विशेष रूप से उन जो है प्रतिजनों से जुड़ी होती है जिनकी उत्पत्ति को प्रेरित करता है। दूसरा है अब्दुल कोशिकाओं का हनन, यानी एंटीबॉडी और प्रतिजनन के जो है संयोजन से अणुओं या कणों के ढेर लग सकती है जिनकी विषमता उदासीन हो जाती है। और बात करें यहाँ भक्षाणुओं द्वारा उनकी अंतर्ग्रहण का पाचन जो है सुकर्म हो सकती है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर था। अगर बात करें हम तीसरी की, तो रोपित उत्कों का स्वगीकरण। देखिए इसमें प्रतिजनन और प्रतिपिंड संयोजन कोशिकाओं का जो है प्रतिजनों का जो लाल रक्त कोणिकाओं या जीवाणुओं में विद्यमान रहते हैं लयन भी हो सकते हैं। अब उसके बाद देखा जाए चौथा पॉइंट, इसमें कुछ प्रतिजनों के संपर्क के पश्चात जो है विलंबित प्रकार के अति संवेदनशीलता प्रक्रिया को दर्शाता है। नेक्स्ट इज द टाइप्स ऑफ इम्यूनिटी। देयर इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट द टाइप्स ऑफ इम्यूनिटी। देयर आर मेन टू टाइप्स ऑफ इम्यूनिटी। नेचुरल्स इज अ इननेट, इज अ जेनेटिकल फ्रॉम अ बर्थ एंड एक्वायर्ड डेवलपमेंट ड्यूरिंग टू लाइफ टाइम। देयर इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट इम्यूनिटी हेयर। फर्स्ट इज द नेचुरल एंड इननेट इम्यूनिटी। A healthy individual is generally immune to the potential of harmful microorganism by a number of very effective mechanisms. These mechanisms are termed to innate or natural immunity. The innate defense consists of three main components. There are physical barrier is a prevent entry of germs, and second is a phagocytic cells are dealings with the germs with their enter, and the soluble component is a component. There is the most important. The first of all is a physical barrier. The physical barrier here, it is a first line of defense. It is a mean to the preventing to the entry of pathogen into the body. And the skin, the first, the outer tough layer of skin is forming to the content of, and almost is there, almost the impermeable of germ. The same course is a gland, is a skin is generated on the acidic environment by the producing lactic acid which kill many pathogen. And the epithelial lining of the various organs, there are respiratory tracts and alimentary tracts is the gut, and there is urinary genital tracts have extended to the epithelium cells layer covered by a protective mucous lining. In the respiratory tracts, the cilia is covered with to the external surface of epithelium cell, a conduit to the beat of blood, and to avoid there are nasopharynx, and there help to be expel particle of pathogens. Epithelial cells are constantly renewed, and there is a removal expel pathogens along on their surface. There is a body secretion. The body secretion such as the sweat and secretions from the eyes also ward a pathogens, and other body fluid contain a molecules which are the bactericides that is capable of kill of bacteria. Example of spiromyces in a semi-fluid is a hydrochloric acid in a gastric juice. There is a most important for the hair body secretion is the respiratory system, alimentary canal system, and skin. If the germ is somehow entered the body to the avoiding the physical barrier of body, there is other two main defense of mechanism come into the is a pathocytosis, and there is a bactericidal effect of the soluble chemical is a factor affecting to the known as the complement system which are described below. There is a pathocytic cells here. A pathocytic cells is when to the macroorganisms are enter to particles such as the colloidal carbon enter to tissue fluid or blood stem, and they are very rapidly is invaded and destroyed by the pathocytic cells. Such cells may be either be a circulating in a is a body fluid or may be a defined in a some tissue. This phenomenon is called to the phagocytes. Literacies mean to the eating by their cell. The involvement there is a destruction digestion of microorganism assigned to be a two major types of cell named to the macrophages is a contained WBC and is a macrophages. There are macrophages, liver and spleen. There is the most important here. There is an important feature of the is a phagocytic cell. There is a rapidly is a to foreign molecules is a foreign agent is oncoming to the contact or which they come in a contact with. They are contain a digestive enzyme to the breakdown imported to the materials. They are important link between to innate and acquired immunity described to below. There is a third is a complement system here.
The complementary system is a group of protein known as the complementary provide to another innate immunity mechanism for killing microbes without a previous is a phagocytosis. Complement system is a stimuli is a complex system consists of at least 20 protein. That is the most important of complementary system is a complement system stimuli. A complex system consists at least 20 protein. Some of the complementary component is designing by their letter C is a flowing by the number. The most pivotal and most abundant component is a C3. The complement and maybe also act as options is the C3-6 as options is their types of antibody was binding to the antigen on the virus or bacterium as a facility. There is a sequent ingestion by their pathocytic cells. Such antibody can also cause to direct destruction of microbe by making their membranes weakest. तो यहाँ पर प्रतिरक्षा के प्रकार के विषय में है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। कहते हैं प्रतिरक्षा के प्रकार, देखिए प्रतिरक्षा के दो प्रकार के होते हैं तो आपको भी पता है कि एक तो होता है प्राकृतिक जो सहज रूप से जो है बच्चों को बर्थ के समय प्राप्त होती है, और एक जो होता है उपसर्जित यानी जो हम जीवन काल में कभी भी जो है बच्चों को जो है इम्यून सिस्टम बूस्ट करने के लिए टीकाकरण करवाते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लेकिन कहते हैं पहला जो है जो जन्मजात होती है जो अनुवांशिक जन्म से ही निर्धारित होती है वो प्राकृतिक कहलाता है, और प्राकृतिक कई मानने में बच्चों के लिए एक वरदान सिद्ध भी हो सकता है और वरदान भी रहता है। तो अगर हम देखा जाए प्राकृतिक सहज प्रतिरक्षा जो है रोध क्षमता कैसे करती है, देखिए एक स्वास्थ्य व्यक्ति स्वयं को हानिकारक सूक्ष्म जीवों के प्रभाव से कई प्रभावकारी क्रियाविधि द्वारा बचाता है। इस क्रियाविधि को जो है सहज प्राकृतिक प्रतिरक्षा कहते हैं, यानी प्राकृतिक रूप से आपको प्रतिरक्षा तंत्र जो है विकसित हो चुका है। सहज रक्षा के तीन मुख्य घटक होते हैं, एक तो होता है आपको भारी अवरोध यानी रोगाणुओं के प्रवेश को रोकने वाली, एक होता जो है भक्षकाणिका कोशिका यानी प्रवेश करने वाले रोगाणुओं के साथ उचित व्यवहार किया जाए, और एक होता है विलय यानी विलयशील घटक यानी जिसको हम कॉम्प्लीमेंट भी कहते हैं। तो ये तीनों जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर रखता है किसमें जो जन्मजात हमारा ह्यूमन सिस्टम होता है। सबसे पहले अगर हमारे समक्ष आता है तो शारीरिक पर अवरोध, देखिए शरीर के प्रति अवरोध क्या होता है, ये प्रथम रक्षा पांति है। इसका आशय ये है कि रोगाणु को शरीरों में प्रवेश करने से रोकने वाली रक्षा पांति है। देखिए इसमें सबसे पहले आ जाता है श्वसन तंत्र, दूसरा आता है हार नाल, तीसरा होता है त्वचा। अच्छा, तो ये सारे चीज़ें जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रखता है क्षमता में प्रतिरक्षा तंत्र के विकास में। इसमें त्वचा की बात किया जाए तो त्वचा की बाहरी सतह परत जो होती है कैरेटिन पदार्थ की बनी होती है, यानी ये कैरेटिन पदार्थ की बनी होती है और रोगाणुओं के लिए लगभग उद्दीप्त होती है। त्वचा की जो सीबम ग्रंथि यानी तेलिया ग्रंथि जो होती है लैक्टस अम्बल उत्पन्न करके अम्बलीय वातावरण का निर्माण करती है जो कई रोगाणुओं को नष्ट कर देने के लिए काफ़ी सक्षम होती है। उसके पश्चात विभिन्न अंगों को जो है एपिथिलियम परत कहते हैं, यानी विभिन्न अंगों को जो है एपिथिलियम परत यानी श्वसन पक्ष आहार पथ जो है मूत्र जनन पथ में बाहरी एपिथिलियम परत होती है जो एक जो है रश्मि श्लेष्मा परत से ढकी रहती है। श्वसन क्षेत्र की जो है एपिथिलियम परत को ढकने वाली जो है पक्षाभ लगातार ऊपर की तरफ नाशग्राहसनी की ओर गति करते रहते हैं, और इस प्रकार जो है कणों को रोगाणुओं को बाहर निकलते रहते हैं। एपिथिलियम कोशिकाओं का जो है सतत रूप से जो है नवीकरण होता रहता है और उनका निष्कर्षण उनकी सतह पर फंसे जो रोगाणुओं को जो है भी निष्क्रिय कर देता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है शारीरिक स्वैत, देखिए शारीरिक स्वैत क्या होती है, कहते शारीरिक के स्वैत जैसे पसीना व नेत्र स्वैत जो है रोगाणुओं को दूर भगाए रखते हैं। अंततः देह तरल पदार्थों में भी ऐसे अणु मौजूद होते हैं जो बैक्टीरियो या नाशी यानी जीवन नाशी होते हैं, अर्थात वे बैक्टीरिया को मारने में समर्थ होते हैं। उदाहरण के लिए शुक्र तरल में जो है स्पोमाइनर, जटर रस में जो है जो हाइड्रोक्लोरिक अम्बल आदि पाया जाता है जो कि शरीर श्वेत को रोकने के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट अपना योगदान देता है। बात करते हैं अगर यदि हम जीवाणुओं के शरीर के जो है शारीरिक बाध्य तंत्र को बचाकर शरीर में प्रवेश भी चले जाते हैं, और दूसरी ओर मुख्य जो है प्रतिरक्षा तंत्र अपना अपना जो है काम संभाल लेते हैं। भक्षाणु क्रिया और जो है विलयशील रासायनिक कारकों को जो है जीवन नाशक प्रभाव जिसमें सम्मिलित रूप से पूरक तंत्र यानी कॉम्प्लीमेंट तंत्र भी कहलाता है जिसकी वर्णन नीचे दिया गया है। अब बात करें हम दूसरी पॉइंट की,
तो भक्षकाणु कोशिका आती है। देखिए भक्षकाणु कोशिका क्या होती है, जब सूक्ष्मजीवी और निष्क्रिय कण जैसे कोलाइडल्स कार्बन उत्तक द्रव्य या रक्त प्रभाव में पहुंचाते हैं तो ये जो है भक्षकाणु कोशिका द्वारा जो है शीघ्रतापूर्वक निगल कर नष्ट कर दिए जाते हैं। ऐसी कोशिका या तो शरीर तरल पदार्थों में संचलित होती है या कुछ उत्कों में जो है अवरुद्ध भी हो जाती है। यह घटना जो है भक्षकाणु क्रियाओं का जो है कोशिका कर्षण यानी कोशिका अर्षण भक्षक कोशिका क्रिया यानी फेमोसाइटोसिस कहलाती है। शब्दिक रूप से अगर कोशिका जो है द्वार भक्षण या जो है सूक्ष्म जीवों का निगलना जाना जाता है तो नष्ट भी किया जाना अर्थात पचा भी लिया जाता है। तो दो मुख्य प्रकार की कोशिकाओं द्वारा किया जा सकता है जिन्हें हम सूक्ष्म भक्षकाणु मैक्रोफाजिस मुख्य श्वेत रुधिर कोशिका और महा जो है महाभक्षकाणु मेसोफाज यकृत प्लेह में कहते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आता है जो है भक्षकाणु कोशिकाओं के विषय में। अगर बात करें सूक्ष्म भक्षकाणु को तो ऐसी श्वेत रक्त कोशिकाएं जिन जिनमें दो या दो से अधिक पाली यानी लोब्स पाली कंद्रक होते हैं ये आकार में छोटे और अल्प जीवित होती है। महाभक्षकाणु जो होती है कोशिकीय भक्षक कोशिकाएं होती हैं जो आकार में बड़ी और दीर्घ जीवी होती है और ये लगभग सभी अंगों और उत्कों में पाई जाती है। लेकिन अगर विशेष रूप से ये फेफड़े और यकृति पहिए में पाई जाती है तो ये फेफड़े और यकृत में जो है पाया जाना इसकी विशेष गुणों को दर्शाता है। अगर बात करते हैं भक्षकाणु कोशिकाओं के मुख्य गुण के बारे में तो ये बाहरी आणविक एजेंट के संपर्क में आते ही जिनके संपर्क में आते हैं उन्हें तेजी से जो है निगल जाते हैं। निगलते गए पदार्थों के जो विखंडित करने के लिए इनमें पाचक एंजाइम भी होता है। ये सहज और उपसर्जित प्रतिरक्षा के बीच एक महत्वपूर्ण कड़ी का कार्य भी करते हैं। उसके पश्चात है पूरक कंपोनेंट तंत्र। देखिए कंपोनेंट जो है इसकी आखिरी है जो कि हम क्या कर रहे हैं नेचुरल इम्यून सिस्टम के विषय में बात कर रहे हैं जो कि हमारा जो है जन्म जात ही उत्पन्न होता है तो कंपोनेंट भी जो है उसी के एक उदाहरण है। कहते हैं पूरक तंत्र जो है प्रोटीन तथा समूह जिन्हें हम कॉम्प्लीमेंट नाम से भी जाना जाता है दूसरी प्राकृतिक सहज प्रतिरक्षा प्रणाली है जो कि सूक्ष्म जीवों को जो है कोशिका श्वसन के बगैर को मार देती है। पूरक तंत्र का जो है अत्यंत जटिल तंत्र है जिसमें न्यूनतम 20 प्रोटीन होते हैं यानी 20 प्रोटीन इसमें पाया जाता है। कुछ कंपोनेंट घटकों के जो है लिखने का तरीका यही है कि अंग्रेजी के अक्षर सी के बाद कोई एक अक्षर संख्या दी जाए। सबसे मूलभूत सर्वाधिक जो घटक है C3 है। कंपोनेंट घटक जो है अगर देखा जाए C3-6 की जो है भांति कार्य भी करती है और ऑप्शांस एक प्रकार की जो है रोग प्रतिरोधक है जिसके विषाणुओं और जीवाणुओं के प्रतिजनन के संयोजन कर उनके भक्षक कोशिकाओं द्वारा निगले जाने की सहज बनाता है। ऐसे प्रतिबिंब सूक्ष्म जीवों के झिल्ली के जो है छिद्रमय बनाकर भी उसकी सीधा विनाश किया जा सकता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर बात रखता है। आप देखते हैं कि जो मानव द्वारा विकसित इम्यून सिस्टम कौन कौन से है उसके विषय में क्या है हमारे लिए देखते हैं। द नेक्स्ट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट इम्यूनिटी। देयर इज एक्वायर्ड इम्यूनिटी इज आर्टिफिशियल इम्यूनिटी। इट इज इम्यूनिटी इज मेडिटेट ऑफ लैम्फोसाइट एंड कैरेक्टराइज बाई एंटीजन स्पेसिफिक फॉर मेमोरी। ऑन द इज एक्वायर्ड इम्यूनिटीज इज मे बी अब्रोथ अबाउट इट इज इंडिविजुअली इन द टू मेनी वे बाय द इन्फेक्शन सो दैट इज एंटीबॉडी आर प्रोड्यूस्ड अगेंस्ट द इन्फेक्टेड एजेंट एंड बाय देयर डिलीवरेड टू द आर्टिफिशियल इम्यूनाइजेशन एंड दिस इज अ टर्म टू द एक्टिविटी ऑफ एक्वायर्ड इम्यूनिटी and the by transfer for unactive immunized an individual through their blood serum component etc. this is called to the passive acquired immunity. that is the most important. they have first here the active acquired immunity. the active acquired immunity due to the infection fall into two general category. some infections such as the diphtheria, whooping coughing, smallpox and the mumps usually are introduced to the lifetime immunity is a patient once recovered does not be get a disease is a sequentially another disease such as a common cold influenza bacillus dysenteric and the pneumococcus pneumonia confer immunity for the shorter period and sometime only for a few weeks. the next is a passive acquired immunity. there is the most important. it may be developed in the following way. The transfer of the antibody means IgG from to the mother into the fetus across to the placenta. And the next is a breastfeed children also receive to the antibody from to mother as a milk. And poised human immunoglobulin is also used as a source of antibody in a number of cases including measles as infection and infection of hepatitis. And the fourth is a human
immunoglobulins is also give to the patient with the constitutional inability to be a maker antibody globins. There is the most important here for the artificial antibody. यदि हम बात करें उपसर्जित प्रतिरक्षा तंत्र के विषय में तो हमें पता है कि यह प्रतिरक्षा लसिका कोशिकाओं के मध्यस्थता से होती है और इसकी विशेषता यह है कि प्रतिजनन की विशेषता जो एवं स्मरण शक्ति के विषय में ये हमें बताती है। किसी व्यक्ति में उपसर्जित प्रतिरक्षा मुख्यतः निम्न दो तरीकों से हो सकती है। एक तो होता है संक्रमण द्वारा, ताकि संक्रमण जो है कारक के विरुद्ध एंटीबॉडी उत्पन्न हो जाए, इसे सक्रिय उपसर्जित प्रतिरक्षा कहते हैं। एक जो है सक्रिय रूप से जो है प्रतिरक्षी व्यक्तियों के खून, सीरम्स, घटकों आदि के स्थानांतरण द्वारा इसे निष्क्रियता जो है उपसर्जित प्रतिरक्षा भी कहते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर बात आता है पर जो है जो उपसर्जित प्रतिरक्षा, उपसर्जित प्रतिरक्षा का मतलब दोस्तों यही होता है कि इंसान ने इसका स्वयं विकास किया है, क्योंकि हमने नेचुरल तो हमें पता ही है कि नेचर जो होता है जो जन्मजात हमें प्राप्त होती है, लेकिन ये जो होता है फ्यूचर में जो है हम इंजेक्शन के थ्रू हम अपने शरीर में जो है इसको विकास करने की कोशिश करते हैं। पहला यहाँ पर आता है सक्रिय रूप से जो है उपसर्जित प्रतिरक्षा तंत्र। देखिए क्या है ये, तो इसमें यही है कि संक्रमण द्वारा सक्रिय रूप से जो है प्राप्त प्रतिरक्षा दो सामान्य वर्गों में बांटा गया है। कहते हैं कुछ संक्रमण जैसे जो है डिप्थीरिया, कुक्कुड़, खांसी, चेचक, पर्ण जो मूलनशोथ या ग्लोसुलेसा यानी मपस आदि जो है सामान्यतः जीव भर की प्रतिरक्षा प्रदान करते हैं, अर्थात रोगी एक बार अगर ठीक हो जाए तो पश्चात पुण्य रोग से पीड़ित नहीं होता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रखता है क्योंकि ये आर्टिफिशियल होती है और ये जो होता है एक बार कोई बीमारी हो जाए, जैसे कि आपको पता है कि स्मॉल पॉक्स में भी कुछ इसी तरह को देखा गया है। अन्य रोग जैसे सर्दी, फ्लू, जीवाणु, पेचिस, अतिसार और निमोनिया अपेक्षित कम अवधि के लिए प्रतिरक्षा प्रदान करते हैं, कभी कभी केवल कुछ ही सप्ताह तक ये रहते हैं। उसके पश्चात अगर दूसरी बात देखा जाए तो दूसरी बात आती है निष्क्रिय रूप से जो है उपसर्जित प्रतिरक्षा, यानी इसमें देखा जाए तो प्रतिपिंब उदाहरण जो है IgG का स्थानांतरण माँ से अपड़ा के द्वारा भ्रूण में होता है और माँ का दूध पीने वाले बच्चे माँ के दूध से एंटीबॉडी प्राप्त कर सकते हैं। एकत्र मानव इम्यूनोग्लोबुलिन्स की जो है मिला जुला कर भी उसको मामलों में एंटीबॉडी के सूत्र की भांति काम में जो है लाया जा सकता है, जैसे खसरा, संक्रमण, यकृत शोध, संक्रमण से, और मानव जो है इम्यूनोग्लोबुलिन्स के रोगियों को भी दिया जाता है जिनमें ग्लोबुलिन एंटीबॉडी निर्माण में जन्मजात अक्षमता होती है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर बात रखता है। तो नेक्स्ट टॉपिक इज एक्टिव इम्यूनाइजेशन इज अ वैक्सीनेशन। देयर इज एक्टिव इम्यूनाइजेशन मींस वैक्सीनेशन। द पीपल हैड ऑब्जर्व टू द पास दैट इनविजिबल वॉज रिकवर फ्रॉम द कंटेंट diseases are protected from the lifetime foreign quarantine and there gives a rise to the concept of immunizations. Edward Jenner introduced the vaccinations in the 1796 using to the cowpox to be a protest against the smallpox. There is the most important experiment for the Edward Jenner is the vaccinations. To object a vaccination introduced to the attitude of germs into body, their body is then to generate to the specific population of memory cell. This is memory cells can be rapidly increasing in the number on the renewed contact with the some antigen and more antibody can be produced to provide to the protection against the infection. That is the most important. The next is the types of vaccines here. The three main types of vaccine are available for kill the organism is a vaccine example, typhoid, cholera, pertussis, whooping cough, rabies and polio. Meningitis means polio, and the liver altitude is a beaconed organism and is a vaccine example BCG, rubella, measles and the polio. And annotations of means their natural is a behavior of the organism without or causing to a disease. There is a active multiply organism provide to steroid to antigen supply. And the third is a toxic vaccine. There is a toxic vaccine example of diphtheria and tetanus. Toxin is a chemically and physically modified toxic that is no longer harmful but is returned to the immunosensitives. And there is the important vaccines, the BCG, DPT and the MMR. There is a BCG, the Bacillus Calomelaris Guerinensis, is the Calmette and Guerinensis were to the scientists who is the contribute to the development of tuberculosis vaccines. There is called to the BCG. The DPT is a triple vaccine, the antigen is a diphtheria, tetanus toxoid and there are pertussis and virulentia, virulosis and the whooping cough or organism. And MMR is their vaccines
is attenuated is a strain of the measles, mumps, and the rubella. The another class of vaccine termed to the polysaccharide vaccine are available is a comparison to the vaccine for influenza and the meningitis or pneumonia in this vaccine. There is a revamped immunization protection of organism they are used, and the vaccines are further against the malaria, leprosy, anthrax, and AIDS. तो हमारा यहाँ आता है सक्रिय प्रतिरक्षीकरण यानी टीकाकरण। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं। अब टीकाकरण के बारे में अगर हमने बात किया है तो सक्रिय प्रतिरक्षीकरण यानी टीकाकरण में क्या क्या आया है और क्या इसे जनमानस के लिए जो है हेल्प सिद्ध हुआ है, तो इसके विषय में हमने यहाँ बात करना है। कहते पुराने ज़माने में लोगों में देखा कि जो लोग एक बार किसी बीमारी के बाद स्वस्थ हो जाते थे उनमें उस विशेष रोग की उम्र बढ़ पुनर्वृत्ति नहीं होती थी। इसे हम प्रतिरक्षीकरण की संकल्पना को जन्म हुआ। एडवर्ड जेनर ने जो है गौ चेचक यानी काउ पॉक्स के प्रयोग करके 1796 में चेचक की प्रतिरक्षा का टीका प्रारंभ किया, तो ये काफ़ी जो है साइंस में एक चमत्कार के रूप में ही देखा गया। टीकाकरण का उद्देश्य जो है निष्क्रियकृत कीटाणुओं को शरीर में प्रविष्ट कराता है और जो है शरीर व समृद्धि कोशिकाओं को विशिष्ट जनसंख्या उत्पन्न भी करता है। यह समृद्धि कोशिका जनसंख्या में बड़ी तेजी से बढ़ती है और सामान्य प्रतिजनन को पुनर्विकृति संपर्क द्वारा जो है संक्रमण के विरुद्ध प्रतिरक्षण के लिए अधिक संख्या में एंटीबॉडी उत्पन्न किए जा सकने के लिए अग्रसर रहता है। तो ये काफ़ी इम्पोर्टेंट रखता है कि टीकाकरण कितना इम्पोर्टेंट रखता है और इससे कई बीमारी जो है सक्रिय नहीं हो पाते हैं। अगर बात करें यहाँ पर टीकाकरण के प्रकार के, तो आपको पता ही होगा कि कहते हैं तीन प्रकार के टीका यहाँ पर उपलब्ध होते हैं। मारे गए जीवों द्वारा टीका के रूप में प्रयोग किया जाता है, उदाहरण के लिए जो है टाइफाइड, हैजा, कुपर, खांसी, रेबीज और पोलियो, ये सारे जो होते हैं मारे गए जीवों द्वारा टीका का उत्पादन किया जाता है। एक होता है जीवित होता है तनुकृत यानी दुर्बलता जीवों द्वारा टीके के रूप में प्रयोग करना, जैसे BCG हो गया, रूबीला हो गया, खसरा हो गया, पोलियो हो गया, तो ये जीवित तकनीकी द्वारा बनाया गया होता है। तनुकृत जीवाणु बिना रोग पैदा किए हुए ही अपना जो है प्राकृतिक व्यवहार प्रकट करते हैं और सक्रिय रूप से वृद्धि करने वाले जो है जीवाणु सतत रूप से जो है प्रतिजनन जो है आपूर्ति करते रहते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर रखता है। तीसरी बात जो यहाँ पर आती है वो आता है टक्साई टीके, यानी टक्साई टीके भी इसमें इम्पोर्टेंट यहाँ रखता है। देखिए इसमें यही बात बताया गया है कि ये जो उदाहरण के लिए जो है डिप्थेरिया एवं टेटनस आती है। कहते हैं टक्साइड यानी अभिभाव एक रासायनिक या भौतिक रूप से परिवर्तित अवशिष्ट यानी जीव विष होती है, ये जो हानिकारक नहीं रह गया है लेकिन इसका जो है प्रतिधनत्व यानी इम्यूनोजेनेसिस बना रहता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर आती है। यदि हम बात करें महत्वपूर्ण टीके की, तो आपको पता है कि BCG, DPT और MMR जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट टीकाकरण का नाम आपके समक्ष है। अगर देखा जाए पहले BCG के बारे में, तो BCG जो है आपको वैसिलो कैलमेंट ग्यूरियंस भी कहते हैं, इसको शॉर्ट जो है फुल फॉर्म है इसका वैसिलो कैलमेंट ग्यूरियंस, यानी जो है कैलमेंट और ग्यूरियंस दो वैज्ञानिक ने इन्हें HRTV के टीके के विकास में योगदान दिया, जिन्हें नाम से ये रखा गया यानी BCG इसका नाम रखा गया। तो ये जो साइंटिस्ट ने खोज किया उन्हीं के नाम से रखा गया और TV के इलाज में ये जो था एक रामबाण की तरह कार्य किया। अगर DPT की बात करें तो ये है त्रज टीका यानी प्रतिरक्षण डिपोथेरिया टेटनस टक्साइड और पेट्रोसिस कुकर खांसी यानी बोरोडेला प्रोसेसिस के रूप में कार्य किया और तीन नामक रोगों के जीवाणुओं के लिए एक ही टीका बनाया गया। अगर MMR की बात करें तो ये टीका खसरा, ग्लोसरस और रूबेला का है, एक अन्य प्रकार के तंत्रकृत टीके हैं जिन्हें हम पॉलीसेक्राइड टीके भी कहते हैं, जो उपलब्ध होता है जैसे फ्लूड मेनोजाइटिस व जो है निमोनिया। इस टीके में जीवों के उपयुक्त जो है प्रतिरक्षा जनित भाग प्रयोग किए जाते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात रखता है। अगर भविष्य के देखे टीके के, तो मलेरिया जो है कुष्ठ रोग और एंथ्रेक्स एड्स जैसी बीमारियों के लिए भी टीका जो है खोजी जा रही है और हो सकता है कि भविष्य में इस पर भी विजय पा लिया जाए। तो इसी के साथ हमारा टॉपिक खत्म हो जा रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था। अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और दूसरे बच्चों से जितना हो सके शेयर करना है। और इसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ जाना है YouTube पे और लिंक को कॉपी करना है और WhatsApp स्टेटस पे लगा देना है।